सब कुछ हटा दिया, अब रास्ते में कोई ब्रेक नहीं। राज हमेशा शेयर करते हैं, कोई स्नेक नहीं। और कहती तुम्हारी किसी से बनती क्यों नहीं। मैंने कहा बेटा क्योंकि हम ओरिजिनल हैं, फेक नहीं। Nothing can stop me, I'm all the way up. मुझे बोलते अरे यार तुझे तो अकल ही नहीं है। मैंने कहा आपको है ना, तो अपने पास रखो। हर जगह ऐसे अपना ज्ञान बांटने की जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है, ये सबकी अपने को जरूरत नहीं है। रिकॉर्ड तो कायम है, बाकी कसर पूरी कर देंगे जो रहती बाकी है। अरे जिनको पूरा घमंड था उन्होंने भी अब मांगी माफी है। और तू जिनके सिर पे उड़ रहा है ना, उनके सामने तो हमारा नाम ही काफी है। कुछ लोग कहते हैं मैं घमंडी हूँ, घमंड दिखाता हूँ। आपसे समझने में थोड़ी गलती हुई है। मैं घमंड नहीं, सामने वाले को उसकी औकात दिखाता हूँ। तो बेटा सुनो, हम वही हैं बदले नहीं है, कि हम वही हैं बदले नहीं है। और दुश्मनों थोड़ा औकात में रहो, अभी हम सुधरे नहीं है। तुम्हें जो कहना है कहो, लेकिन अपनी आवाज थोड़ी नीचे रखो, क्योंकि अकड़ दिखाने की भी एक औकात होती है और तुम्हारी इतनी औकात नहीं। बिना मेहनत के कुछ भी नहीं मिलता भाइयों, क्योंकि भगवान चिड़िया ने खाना जरूर दे है पर घोंसले में नहीं। Let's go. कुछ भी नहीं याद इसके सिवा, ना मैं किसी का न कोई मेरा। जो चीज मांगी नहीं वो मिली, करता। पीठ पीछे कौन क्या बोलता है फर्क नहीं पड़ता। मेरे पीठ पीछे कौन क्या बोलता है फर्क नहीं पड़ता। सामने किसी का मुंह नहीं खुलता, इतना ही काफी है। ठाकुर जाति वीरों की हमें किसी से डरते ना। हमें राजपूत हैं थारे बाप इसी। हाँ आँख बंद नाक बंद, खोटा खोटा बात बंद, बनना है तो बाप बन, छोटे थोड़ा शाप बन। चार जन जब करेंगे तेरी बुराई, तब समझ जाना कि तू बेटा मचा रहा है तब भाई। ओ खेलना है नया शॉट और ये